5 बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन फॉर कॉफ 1 आर्सनिकम एल्बम। यह दवा खांसी के लिए बहुत ही प्रभावी है जब खांसी रात के समय ज्यादा होती है और गर्म द्रव के साथ लगातार भीगे बिस्तर पर आराम नहीं मिलता है। ब्रायोनिया अल्बा। खांसी के साथ सूखापन और दर्द के लिए ब्रायोनिया अल्बा बहुत अच्छी मानी जाती है, खासकर जब खांसी की स्थिति गर्मियों में बिगड़ जाती है। एंटीमोनियम टाटारिकम। यह दवा विपरीत प्रकार की खांसी के लिए अधिक प्रभावी है, जिसमें खांसी साथ में बहुत अधिक बलगम का उत्पादन होता है। द्रोसेरा। यह दवा खांसी के दौरान अचानक सूखे खांसी के लिए अत्यधिक प्रभावी है, खासकर रात में। यहां तक कि खांसी तेज होने से रोगी को उसकी सांस लेने में भी तकलीफ होती है। स्पोंजिया टोस्टा। यह खांसी के दौरान सूखापन, गला सूजन और सूखी खांसी को नियंत्रित करने में मदद कर सकती है, खासकर जब रोगी को लेटते समय तकलीफ होती है।